Pooja plastic bottles fit every lifestyle, leak-proof, durable and made from 100% safe virgin plastic. Pooja plastic bottles. Sip smart, sip fresh. और विश्व पर्यावरण दिवस के अवसर में महिला मना प्रकृति के संरक्षण पर खूब दौड़ लगाई। भिलाई के सिविक सेंटर के केसरिया ग्रुप के एक पिंक मैराथन में महिला मन अपन सेहत के घलोक जिक्र करी और पर्यावरण संरक्षण के संदेश दीन हवे। आपको हमसे मिलना पड़ेगा और अपना एक थॉरो चेकअप कराना पड़ेगा।